ये पैनासोनिक का वॉशिंग मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक। इसका बैलेंस आउट हो रहा है, इसका ड्रम एक साइड में झुक गया है। इसका सस्पेंशन रॉड हो गया है खराब। चारों रॉड को बदली करने से पहले इसकी सर्विसिंग करना जरूरी था, क्योंकि कपड़े अच्छे से साफ नहीं हो पा रहे थे। वॉशिंग करने के टाइम में गंदगी आप लोग को दिख रही होगी, बहुत गंदगी निकली है। तो ये चारों रॉड मैंने ले लिए हैं। सस्पेंशन रॉड डाल के इसकी सर्विसिंग कर दी है। इसका काम हो गया कंप्लीट।